हेलो गाइज, आप सभी को पता है कि मैं थोड़ा थोड़ा अपने किचन गार्डन में जरूर लगाती हूँ कुछ ना कुछ। तो मैंने लगाया है यहाँ पे अदरक। खेती की मैंने थोड़ा सा 1 kg लगाया था। अब तो पता नहीं 2 kg तो निकल ही जाएगा कम से कम। पर ये भी अपने घर में खेती करते रहो तो काफ़ी फ़ायदा होता है। एक तो नेचुरल है और फ्रेश। आप जब भी आपका दिल करे चटनी वगैरह कुछ भी चाय में अदरक डालना हो तो अपना फ्रेश अदरक उखाड़ो और ले जाओ घर पे। चाय में डालो, चटनी में डालो, जैसे मर्जी। मैं जरूर ही सभी को कहूँगी कि थोड़ी थोड़ी जिसकी भी ज़मीन है वो अपने छोटी छोटी क्यारियाँ बनाए और अदरक, मिर्च, हरे पौधे जो भी साग सब्जी के होते हैं जरूर उगाएं। थैंक यू।